तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कापालिक साधु इंसानी खोपड़ी में खाना खाते और पानी क्यों पीते हैं। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, अगर कोई आपको इंसान की खोपड़ी में भोजन परोसे या पानी पिलाए तो क्या आप इसे ग्रहण कर सकेंगे? आपके लिए ये सोचना भी कितना दुष्कर हो सकता है, लेकिन कापालिक संप्रदाय के लोग इंसान की खोपड़ी में ही भोजन करते हैं और पानी पीते हैं। तंत्र शास्त्र के अनुसार कापालिक संप्रदाय के लोग शैव संप्रदाय के अनुयायी होते हैं, क्योंकि ये लोग मानव खोपड़ियों अर्थात कपाल के माध्यम से खाते पीते हैं, इसीलिए इन्हें कापालिक कहा जाता है। इतिहास की माने तो प्राचीन समय में कापालिक साधना को विलास तथा वैभव का रूप मानकर कई साधक इसमें शामिल हुए। इस तरह इस मार्ग को भोग मार्ग का ही एक विकृत रूप बना दिया गया। मूल अर्थों में कापालिकों की चक्र साधना को भोग विलास तथा काम पिपासा शांत करने का साधन बना दिया गया। इस प्रकार इस मार्ग को घृणा भाव से देखा जाने लगा। जो सही अर्थों में कापालिक थे, उन्होंने अलग अलग होकर व्यक्तिगत साधनाएं शुरू कर दी। आदि शंकराचार्य ने कापालिक संप्रदाय में अनैतिक आचरण का विरोध किया, जिससे इस संप्रदाय का एक बहुत बड़ा हिस्सा नेपाल के सीमावर्ती इलाकों के में तथा तिब्बत में चला गया। यह संप्रदाय तिब्बत में लगातार गतिशील रहा, जिससे कि बौद्ध कापालिक साधना के रूप में यह संप्रदाय जीवित रह सका। साधना की बात करें, इतिहासकार यह मानते हैं कि कापालिक पंथ से शैव शाक्त कौल मार्ग का प्रचलन हुआ। इस संप्रदाय से संबंधित साधनाएं अत्यधिक महत्वपूर्ण रही है। कापालिक चक्र में मुख्य साधक भैरव तथा साधिका को त्रिपुर सुंदरी कहा जाता है तथा काम शक्ति के विभिन्न साधन से इनमें असीम शक्तियां आ जाती है। फल की इच्छा मात्र से अपनी शारीरिक अवयवों पर नियंत्रण रखना तथा किसी भी प्रकार के निर्माण तथा विनाश करने की बेजोड़ शक्ति इस मार्ग से प्राप्त की जा सकती है। इस मार्ग में कापालिक अपनी भैरवी साधिका को पत्नी के रूप में भी स्वीकार कर सकता था। इनके मठ जीर्ण शीर्ण अवस्था में उत्तरी पूर्व राज्यों में आज भी देखे जाते हैं। यामुन मुनि के आगम प्रामाण्य शिवपू तथा आगम पुराण में विभिन्न तांत्रिक संप्रदायों के भेद दिखाए गए हैं। वासवचित्ती मिश्र ने 4 महेश्वर संप्रदायों के नाम लिए हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि श्रीहर्ष ने नैषध में सम सिद्धांत नाम से जिसका उल्लेख किया है वह कापालिक संप्रदाय ही है। इष्ट देव की बात करें तो कापालिक साधनाओं में महाकाली, भैरव, चांडाली, चामुंडा, शिव तथा त्रिपुरा सुंदरी जैसे देवी देवताओं की साधना होती है। पहले के समय में मंत्र मात्र से मुख्य कापालिक साथी कपालिकों की काम शक्ति को न्यूनता तथा उद्वेग देते थे, जिससे योग्य मापदंड में यह साधना पूरी होती थी। इस प्रकार यह अद्भुत मार्ग लुप्त होते हुए भी गुप्त रूप से सुरक्षित है। विभिन्न तांत्रिक मठों में आज भी गुप्त रूप से कापालिक अपनी तंत्र साधनाएं करते हैं। दोस्तों, आपके लिए बहुत मेहनत से पोस्ट लाते हैं। एक लाइक जरूर करें और कमेंट्स करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ही करिएगा। मुझे पूरा यकीन है आपका दिल बहुत बड़ा है, आप इस पोस्ट को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे।